सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय आज की थर्ड वीडियो। और आज की थर्ड वीडियो में हम लोग खेलने वाले डक हंट, वो भी 5 राउंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक मिनट गाइस, हम लोग एक चीज चेक करते हैं कि इस डक के विंग में भी लगता है क्या। मैंने किया गलती से विंग, हाँ विंग में भी लगता है। मैंने अभी विंग में 2 बार मारा, शायद आपको दिखा होगा, लेकिन 2 बार मारा और वो डॉग के हाथ में गया। और ये राउंड 8 मतलब 9 सॉरी 9 राउंड 9। पट्टे से हेडशॉट, फेदर में हेडशॉट है, गर्दन में हेडशॉट, सिर में हेडशॉट। सॉरी, हेडशॉट मतलब तो वही होता है। तो ये है राउंड 10। तो हम लोग ये लास्ट राउंड खेलने वाले हैं आज की थर्ड वीडियो में बस। तो और गाइस आज की थर्ड वीडियो के लिए बस इतना ही। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से कल की 3 वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय, बाय बाय।